तपस्वी, दार्शनिक, प्रखर वक्ता, ओजस्वी वाणी, सरल और सौम्य व्यवहार के धनी, आध्यात्मिक एवं वैज्ञानिक संत मुनि श्री क्षमा सागर जी की कविताओं में प्रकृति का स्वर बहुत मुखर होता है। इनकी कविताओं में चिड़िया, वृक्ष, आकाश और नदी बार बार आते हैं और आशा का संचार करते हैं, जीवन का विस्मय जगाते हैं, जीवन का अर्थ समझाते हैं, जीने की कला बतलाते हैं। चिड़िया, वृक्ष, आकाश, नदी ये प्रकृति का शाश्वत सौंदर्य और आनंद का पर्याय भी हैं। मुनिश्री की कविताओं को बार बार पढ़ने से एक अद्भुत शांति का एहसास होता है। उनके काव्य संग्रह मुक्ति से कुछ कविताएं चयनित की हैं, जिन्हें सुनकर निश्चित रूप से अद्भुत और असीम शांति का एहसास होगा। उसने कहा, जीवन में एक चित्र ऐसा बनाना कि जिसमें सब ओर खुला आकाश हो, कि अपनी सीमाएं स्वयं निर्धारित करता कोई महासागर हो, कि अपने ही बनाए किनारों के बीच बहती नदी हो, कि अपने ही हाथों अपना सर्वस्व लुटाता एक वृक्ष हो, और समूचे आकाश को अपने गीतों से भर देने वाली कोई चिड़िया हो। जरूर बनाना जीवन का ऐसा चित्र जिसमें जीवन और जगत के बीच सीधा संबंध हो, जिसमें जीवन और जगत के बीच सीधा संबंध हो। आकाश सबका, दीवारें हमारी अपनी, नदी सबकी, गागर हमारी अपनी, धरती सबकी, आंगन हमारा अपना, विराट सबका, सीमाएं हमारी अपनी। एक चिड़िया ने जाने कब मेरे कमरे में अपना एक घर बना लिया है। मैंने जब से देखा है, चिंतित हूँ कि जाने किस विश्वास से उसने मेरे समीप अपना घर बनाया है। कभी कुछ ऐसा ना हो जाए कि चिड़िया का विश्वास टूट जाए, कभी कुछ ऐसा ना हो जाए कि चिड़िया का विश्वास टूट जाए। चिड़िया भीग जाती है जब बारिश आती है, नदी भर जाती है जब बारिश आती है, धरती गीली हो जाती है। पर बहुत मुश्किल है इस तरह आदमी का भीगना और भर पाना। आदमी के पास बचने का उपाय है ना, आदमी के पास बचने का उपाय है ना। जो नाव मुझे उस पार ले जाएगी, एक दिन उस पार पहुंचकर उसे भी छोड़ना होगा। जो नाव मुझे उस पार ले जाएगी, एक दिन उस पार पहुंचकर उसे भी छोड़ना होगा। यह जानते हुए भी मन नाव से कितना बंध जाता है। यह
जानते हुए भी मन नाव से कितना बंध जाता है। मैं देखता हूँ चिड़िया रोज आती है और मैं जानता हूँ वही चिड़िया रोज नहीं आती, पर वह दूसरी है। मैं ऐसे कैसे कहूँ? अच्छा हुआ मैंने कोई नाम नहीं दिया। अच्छा हुआ मैंने कोई नाम नहीं दिया। उसे चिड़िया ही रहने दिया। उसे चिड़िया ही रहने दिया। नदी के ऊपर उड़ती चिड़िया ने आवाज दी। नदी ने मुस्कुराकर कहा, बोलो चिड़िया। चिड़िया ने और ऊंची उड़ान ली। पहाड़ के ऊपर उड़ती चिड़िया ने आवाज दी। पहाड़ ने धीरे से कहा, बोलो चिड़िया। चिड़िया ने और ऊंचे उड़ते उड़ते पुकारा, पर आवाज खो गई। चिड़िया लौट आई है। वह कहती है कि अपनी आवाज अपने तक आती रहे, इतना ही ऊंचे उड़ना है। अपनी आवाज अपने तक आती रहे, इतना ही ऊंचे उड़ना है। मैंने चिड़िया को घोंसला बनाते देखा है। मैंने उसे दाना चुगते और झट से आकाश में उड़ते देखा है। मैं चाहता हूँ कि चिड़िया मुझे भी यह सब सिखाए कि किस तरह जमीन से जुड़े रहकर आकाश में उड़ा जा सकता है, कि किस तरह असीम आकाश में उड़ने का एहसास एक घोंसले में रहकर भी जीवित रखा जा सकता है। नदी बहती है सदा, किनारे बन जाते हैं। नदी बदलती है रास्ता, किनारे मुड़ जाते हैं। नदी उफनती है कभी, किनारे डूब जाते हैं। नदी समा जाती है सागर में, किनारे छूट जाते हैं। संबंधों की सार्थकता मानो जीवन के प्रवाह की पूर्णता में है। संबंधों की सार्थकता मानो जीवन के प्रवाह की पूर्णता में है। चिड़िया तुम आती हो मेरे घर, मुझे अपना घर तब बहुत अच्छा लगता है। तुम बना लेती हो अपना घर मेरे घर में, मुझे यह भी अच्छा लगता है। मैं जानता हूँ तुम मेरे घर नहीं आती, अपने घर आती हो, पर अपने घर आने के लिए तुम्हारा मेरे घर आना मुझे अच्छा लगता है। सचमुच तुम्हारे घर ने मेरे घर को अपना घर बना दिया। सचमुच तुम्हारे घर ने मेरे घर को अपना घर बना दिया। जीवन आकाश सा हो तो विस्तार असीम है, वृक्ष सा हो तो छाया सघन है। जीवन सूरज सा हो तो रोशनी हरदम है। जीवन में आत्मीय स्पर्श हो तो हर क्षण स्वर्णिम है। जीवन में आत्मीय स्पर्श हो तो हर क्षण स्वर्णिम है। चिड़िया का आकाश में ऊंचे उड़ना प्रकृति का सहज सरल और उन्मुक्त होना अब हमें प्रेरणा नहीं देता। वृक्षों का हवाओं में लहराना और फल फूलों से भरकर कृतज्ञता से झुक जाना अब हमें आंदोलित नहीं करता। किसी का सच्चा होना, भला और अच्छा होना अब हमें चुनौती नहीं देता। असल में हमारी आदत नहीं रही
आदतें बदलने की। हमारी आदत नहीं रही आदतें बदलने की। मैंने आकाश से कहा, तुम बहुत ऊंचे हो। आकाश ने मुस्कुराकर कहा, तुम मुझसे भी ज्यादा ऊंचे हो। मैंने सागर से कहा, तुम खूब गहरे हो। सागर ने लहराकर कहा, तुम मुझसे भी अधिक गहरे हो। मैंने सूरज से कहा, सूरज दादा, तुम बहुत तेजस्वी हो। सूरज ने हंसकर कहा, तुम मुझसे भी कई गुना तेजस्वी हो। मैंने आदमी से कहा, भाई तुम महान हो। आदमी झट से बोला, तुम ठीक कहते हो। भगवान कितना बड़ा है? मैंने एक बच्चे से पूछा। उसने मुस्कुराकर अपने दोनों हाथ फैलाए। भगवान कितना बड़ा है? मैंने एक बच्चे से पूछा। उसने मुस्कुराकर अपने दोनों हाथ फैलाए और जैसे मुझे समझाया कि इतना बड़ा, तब सचमुच मुझे भी लगा कि जितना जिसके जीवन में समा जाए, भगवान उतना ही बड़ा। जितना जिसके जीवन में समा जाए, भगवान उतना ही बड़ा। भगवान उतना ही बड़ा। एक नदी मुझसे मिलने, सुना है, सारे रास्ते दौड़ती हांफती आई है, पर मेरे समीप आकर मुझ में समाने से पहले देख रहा हूं वह एकदम शांत हो गई है। उसे देखकर जरा भी तो नहीं लगता कि थकी हारी मुसीबतों को पार करती हुई आई होगी। सोच रहा हूं कि क्या अपने में समाने से पहले हम इतने ही शांत हो जाएंगे? क्या अपने में समाने से पहले हम इतने ही शांत हो जाएंगे? चिड़िया ने अपनी चोंच में जितना समाया उतना पिया, उतना ही लिया। सागर में जल, खेतों में दाना बहुत था। चिड़िया ने घोंसला बनाया, इतना जिसमें समा जाए जीवन अपना। संसार बहुत बड़ा था। चिड़िया ने रोज एक गीत गाया, ऐसा जो धरती और आकाश सब में समाया। चिड़िया ने सदा सिखाया, एक लेना और देना सवाया। चिड़िया ने सदा सिखाया, एक लेना और देना सवाया। उड़ती चिड़ियों से मैंने पूछा, तुमने नील गगन में उड़ना किससे सीखा? जब बादल बरसे मैंने पूछा, तुमने धरती पर आना किससे सीखा? बहती नदियों से मैंने पूछा, तुमने किससे बहना सीखा? सागर तट पर आकर मैंने सागर से पूछा, तुमने गहरे में गहराना और सतह पर लहराना मुझे बताओ किससे सीखा? सब मुस्कुराए, ऐसे जैसे कहते हो हमने सीखा अपने से, अपने से, अपने से। मैंने पूछा चिड़िया से कि आकाश असीम है। मैंने पूछा चिड़िया से कि आकाश असीम है, क्या तुम्हें अपने खो जाने का भय नहीं लगता? चिड़िया कहती है,
वह अपने घर लौट जाना जानती है। चिड़िया कहती है कि वह अपने घर लौटना जानती है। सूरज ने कहा, अपने द्वार खोलो, मेरी रोशनी तुम्हारी होगी। सूरज ने कहा, अपने द्वार खोलो, मेरी रोशनी तुम्हारी होगी। वृक्षों ने कहा, मेरे करीब बैठो, मेरी छाया तुम्हारी होगी। नदियों ने कहा, मेरे किनारे आकर हाथ बढ़ाओ, मेरी बहती धारा तुम्हारी होगी। मैंने ऐसा ही किया। अब रोशनी मेरी है, छाया भी मेरी है। मेरे जीवन की धारा निर्बाध बहती है। चिड़िया, पूरा आकाश तुम्हारा है। हर बार तुम अपने लिए अपना रास्ता बनाती हो, सुदूर क्षितिज तक आती जाती और चहचहाती हो। दुनिया ने जितने रास्ते बनाए, उनमें लोग कभी भरमाए, पर तुम्हारा रास्ता साफ है, जिससे गुजरने पर सारा आकाश जैसा है वैसा ही रहता है। जिससे गुजरने पर सारा आकाश जैसा है वैसा ही रहता है। चिड़िया आई, उसके करीब एक चिड़िया और आई, चहचहाई, सारा आकाश भर गया। चिड़िया की चहचहाहट से जीवन का रीतापन भर नहीं पाया आदमी परस्पर मधुर संवाद से। जीवन का रीतापन भर नहीं पाया आदमी परस्पर मधुर संवाद से। चिड़िया जानती है तिनके जोड़ना, नीड़ बनाना और बच्चे की परवरिश करना। बड़े होकर बच्चे बना लेते हैं अपना अलग नीड़। वह सहज स्वीकार लेती है अकेले रहना। वह सहज स्वीकार लेती है अकेले रहना। उसे नहीं होती शिकायत अपने पराए किसी से भी। उसे नहीं होती शिकायत अपने पराए किसी से भी। वह भूल जाती है तमाम विपदाएं। उसे याद रहता है सदा, उसे याद रहता है सदा गीत गाना, चहचहाना, असीम आकाश में उड़ना और अपना चिड़िया होना और अपना चिड़िया होना।